बालकनी में बंदरों के दो ग्रुप्स आपस में लड़ पड़े। इस दौरान बोसीदा बालकनी सड़क से गुजरने वाले अकीदतमंदों पर गिर गई। बालकनी के मलबे तले दबकर 5 ज़ायरीन मौका पर ही अपनी जान से हाथ धो बैठे। 6 अफराद को शदीद चोटें आईं। वाक़ये की इत्तला मिलते ही पुलिस फौरी तौर पर जाए वक़ूआ पर पहुंच गई। पुलिस और मकामी लोगों ने इमदादी कार्रवाई करते हुए ज़ख्मियों को मलबे से निकाला और तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल रवाना कर दिया। प्लीज़ हमारी वीडियोस को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मज़ीद मालूमात का सिलसिला आप तक जारी रहे।